वह जन्मभूमि मेरी, वह मातृभूमि मेरी। दैट लैंड ऑफ माई बर्थ, दैट लैंड ऑफ माई मदरलैंड। ऊंचा खड़ा हिमालय आकाश चूमता है। द टॉल हिमालयस किस द स्काई। नीचे चरण तले पड़ नित सिंधु झूमता है। द ओशन डांसेस अंडर माई फीट। गंगा यमुना त्रिवेणी नदियां लहर रही है। द गंगा यमुना त्रिवेणी रिवर्स आर फ्लोइंग। जगमग छटा निराली पग पग पर छहर रही है। अ यूनिक ग्लो इज स्प्रेडिंग एट एवरी स्टेप। वह पुण्य भूमि मेरी, वह स्वर्ण भूमि मेरी। दैट लैंड ऑफ माई होली लैंड, दैट लैंड ऑफ माई गोल्ड। यह कविता भारतीय मातृभूमि के प्रति गहरी श्रद्धा और प्रेम को व्यक्त करती है। इसमें भारत की पवित्र नदियों गंगा, यमुना, पर्वत, हिमालय और पुण्य भूमि के साथ उसकी स्वर्णिम धरोहर का उल्लेख किया गया है। कविता में भारत की अपार भव्यता और उसकी प्राकृतिक सुंदरता का चित्रण किया गया है। दिस पोएम एक्सप्रेसेस डीप रेवरेंस एंड लव फॉर द इंडियन मदरलैंड। It mentions India's holy rivers, Ganga, Yamuna, mountains, Himalayas, and holy land along with its golden heritage. The poem depicts the immense grandeur of India and its natural beauty. वह जन्मभूमि मेरी, वह मातृभूमि मेरी। That land of my birth, that land of my motherland. झरने अनेक झरते, जिसकी पहाड़ियों में Many waterfalls flow in its hills. चिड़िया चहक रही है, हो मस्त झाड़ियों में। Birds are chirping in the bushes. आम के बाग घने हैं, कोयल पुकारती है। Many mango orchards are dense, cuckoos are calling. बहती मलय पवन है, तनमन संवारती है। The Malayan wind blows, it beautifies my body and mind. वह धर्मभूमि मेरी, वह कर्मभूमि मेरी। That land of my religion, that land of my work. यह कविता मातृभूमि की प्राकृतिक सुंदरता और सांस्कृतिक महत्व को भावपूर्ण शब्दों में व्यक्त करती है। इसमें भारत के अद्वितीय प्राकृतिक सौंदर्य और उसकी आध्यात्मिकता का वर्णन है। हर पंक्ति मातृभूमि के प्रति गर्व और प्रेम को प्रकट करती है। This poem expresses the natural beauty and cultural significance of the motherland in emotional words. It describes the unique natural beauty of India and its spirituality. Every line expresses pride and love for the motherland. वह जन्मभूमि मेरी, वह मातृभूमि मेरी। That land of my birth, that land of my motherland. जन्मे जहाँ थे रघुपति, जन्मी जहाँ थी सीता। Where Raghupati was born, where Sita was born. श्री कृष्ण ने सुनाई वंशी पुनीत गीता। श्री कृष्णा recited the holy गीता। गौतम ने जन्म लेकर जिसका सुयश बढ़ाया। गौतम by taking birth increased its fame. जग को दया दिखाई, जग को दिया दिखाया। Showed kindness to the world, showed wisdom to the world. वह युद्धभूमि मेरी, वह बुद्धभूमि मेरी। That land of my war, that land of Buddha. वह जन्मभूमि मेरी, वह मातृभूमि मेरी। That land of my birth, that land of my motherland. यह कविता मातृभूमि भारत की सांस्कृतिक, ऐतिहासिक और आध्यात्मिक महिमा को उजागर करती है। इसमें उन महान विभूतियों का जो राम, कृष्ण और बुद्ध जैसे महान व्यक्तित्वों की उल्लेख है जिन्होंने भारत भूमि को पवित्र और गौरवशाली बनाया। हर पंक्ति भारत के प्रति गहरे प्रेम और आदर को व्यक्त करती है और यह बताती है कि भारत युद्ध और शांति दोनों का संदेशवाहक है। This poem highlights the motherland India's cultural, historical, and spiritual glory. It mentions the great personalities like Rama, Krishna, and Buddha who made the land of India sacred and glorious. Every line expresses deep love
and respect for India and tells that India is the messenger of both war and peace. Dear students, if you found this explanation helpful, please share this video with your friends so they can also benefit from it. I've included links to summaries of other lessons in the description. Be sure to check those out as well. For more lesson explanations, don't forget to subscribe to our channel.